एंड मोर दैट। और ये आधा डेफिनेशन, लेकिन पूरा डेफिनेशन कौन बताएगा? वी विल लाइक टू स्टेट टू से द होल डेफिनेशन ऑफ कनेक्शंस। या अंजलि जी बोलिए। Ability to connect the thoughts. No, that is not the connection ka definition. When we say the handwriting is connected handwriting, anyone else? The total definition? Without looking into the notes. Anyone, what is the perfect definition of connected handwriting? Yes, sir. Yes, Dinesh, bully. It's three or more letters when they are connected, and without lifting pen, I mean, so when there is a I and T cross, it is, if it is disconnected at that point, it is deemed to be connected. Correct. Even if, मतलब बताया सही है, but ठीक है. So what is the connection when you connect three or more than three letters, and even the lifting the hand for T crossing and I dotting is also part of connection. Okay. मतलब यहाँ पे मैंने लिखा है, ओके, तो यहाँ पे अगर मैं हाथ उठा के ऐसा लिखता हूं, दिस इज अ पार्ट ऑफ कनेक्शन. यू नो, इट्स लाइक इफ आई रिमूव दिस, इफ आई राइट समथिंग, एंड गाइज प्लीज म्यूट इफ यू आर नॉट स्पीकिंग, एंड इफ आई लिफ्ट माई हैंड टू क्रॉस द टी बार एंड देन आई राइट ए टी, इट इज अ पार्ट ऑफ कनेक्शन. It is supposed to be considered as a connected handwriting. Lifting a hand for crossing a T and for giving a I dotting is a part of connection. Good. Now the first type of connection would be, first type of connection would be, which is the first type of connection? Garland. Garland connection. Very nice. So Garland connection ka basic trait kya hai? What Garland says? It's connected from down. No, no, what is the basic trait? मतलब क्या उसका है? अगर किसी का गार्लैंड हैंडराइटिंग है तो आदमी जो है वो कैसा होता है? अगर उसका हैंडराइटिंग बहुत ज्यादा गार्लैंड से तो how the person will be? Careful. Helping. Helping. Great. उसमें अभी मैं एक नाम लिखूंगा. I will write something यहाँ पे. You have to tell me which type of garland this is. Okay. Okay, this is something we have drawn right now over here. So, which type of garland this will be? Not seen. Drooping garland. Drooping garland, correct? Drooping garland. Sir, देखना है. Can you see everyone? Yes, now we can. Yeah. दिख रहा है सभी को? Yeah. Where is the drooping garland? कहाँ पे आ रहा है? M का नीचे. I'm can it, this will be a kind of drooping garland. Very no. Aur ye kis tarah ka connection hai? Ye friend jo likha hai, friend, ye kis tarah ka connection mein jayega? Which kind of connection is this? It is arched. Upar se ja raha hai. Anyone has any confusion? This is a arched, sir. Arched, sir. Dikh raha hai sabhi ko? Samjha hai sabhi ko? Anyone has any confusion? This is a arched connection. Arched connections ki, matlab arched connection ka ये क्या टेंडेंसीज क्या है? व्हाट डज आर्केड कनेक्शन शोज? प्रोटेक्शन. प्रोटेक्शन, ओके. देन व्हाट एल्स? दूसरा क्या दर्शाता है? कंट्रोल ऑफ इमोशंस. हाँ, पढ़ के मत सुनाओ. देखो, दिस इज नॉट द टाइम टू रीड एंड गिव द आंसर्स. दिस इज द टाइम टू बी विद अस एंड स्टडी. अभी आप लोग पढ़ के आओ, हमेशा पढ़ के आओ और यहाँ पे आप याद करके आंसर करो, क्योंकि फिर वही याद रहेगा. पढ़ के तो मैं भी पढ़ूंगा ना, फिर आप भी पढ़ो. एवरीडे एवरीबडी लेट्स रीड इट आउट. दो घंटा आप बैठो, दो घंटा मैं बैठता हूँ. यस, व्हाट एल्स? व्हाट एल्स? व्हाट डू यू रिमेम्बर? और क्या सर? कंट्रोल ऑन मोटर स्किल्स. कंट्रोल ऑन हैंड आई कोऑर्डिनेशन. हैंड आई कोऑर्डिनेशन. गुड हैंड आई कोऑर्डिनेशन. कंट्रोल नहीं बोलेंगे, वी विल से गुड हैंड आई कोऑर्डिनेशन. ठीक है.
ठीक है. व्हाट एल्स और क्या? दे आर वेरी इंटेलिजेंट एंड टेक्स टाइम टू देयर आइडियाज आर शार्प सर एंड इंटेलिजेंट. सो दीस पीपल आर गुड इन people and good in so these people are good in cricket or playing any games and all, so they have good motor movement in their hand and they'll get they're good in playing cricket, providing solutions to problems. They're good in playing table tennis, so their hand movements are has a, you know, a upper se they take a nice curve and all, so they are intelligent, sharp. They have controlled a trust. They can control the trust. Analytical. We never associate the arcades with the analytical ability. Who said analytical? Sangeeta ji, you said, right? Yeah, yeah. Okay. Because sharp, they're intelligent, and also they apply the skills. I'm going to ask you some questions. Now, my question to you is, which handwriting type will talk about a person being analytical? Sharp masculine handwriting. Angle. Sharp angles. Wait. Angular. जब मैं बोलता ना कि मैं एक इंसान से बात करना चाहता हूँ, तो you need to show that respect ना. जब मैं बोला कि अभी इनको मैं प्रश्न पूछ रहा हूँ, तो आप सब लोग आंसर क्यों कर रहे हो ना? Just have some patience, right? ये उनका confusion clear होना चाहिए ना. Can you not show that respect ना to your fellow students? Yes, Sangeeta ji. When you talk about analytical skills, which type of handwriting should be there? Angular. Now, why? What is the difference between angular and arcades? Arcades is a connection on the top rather than from the base. No. You're just, about the nature. It's a connectivity base, and they are brain intelligent. Both are connected. Both are the type of connection. But when I ask you about what is the trait difference between angular and this is a lower connection, that is connection on the top to upper zone ka intellectual connection ko baat hi mat karo. We are asking about the manifestation jo hai arcades ka aur angular ka, isme antar kya hai dono mein? What is the difference between angular connection ka aadmi ka nature? Masculine nature rahega na unka. Iska arcade ka kya rahega? आर्केड का मैस्कुलिन नेचर रहेगा. और एंगुलर का क्या रहेगा? एंगुलर का भी यू आर या दे विल बी शार्प इन देयर एनालिसिस, व्हाटएवर दे गैदर विल बी मोर शार्प, नॉट अंडरस्टैंडिंग. लेट्स गो बैक अगेन. नाउ आर्केड यू आर सेइंग मस्कुलाइन, व्हाट अबाउट द एंगुलर? एंगुलर आल्सो हैज अ मैस्कुलिन टेंडेंसी, यू नो. सो देयर इज नो डिफरेंस? नो. देन व्हाट इज द डिफरेंस? What is the difference? What we talk about when you talk about the arcade, what we talk more, what we focus more on, if you have an arcade in your handwriting, what will be the more prominent feature? They're more in control. Correct. So it will be always about control. It will never be about analytical skills. They're analytical more in control. Okay. और जब angular आएगा तो वहां पे ही इस खाली उसकी बात होगी. किसकी? About the analytical skills. Great. So what else, other people, what else you want to talk about the arcade? Aur kya arcade ke bare mein? So they can solve problems easily. They like what? More so. Why, Lata ji? Why you say that they can solve the problem easily? Why you say so? Because they can think out of the box and. Why they can think out of the box? Because they are intelligent. Why they are intelligent? Because the thinking pattern is wide. Where you will say that their thinking pattern is wide? Because the arch in their writings. So what is the meaning of arch in their writing and the thinking pattern? I don't get it. I'm not understanding it at all. What? From where you will say about intelligence? If you talk, how to talk about intelligence? Which part of the handwriting will talk about the intelligence? Lata ji, this is a. He is innovative in nature, sir.
See, his again, my question is, Lataji, this is question for you. Sir? From which part of the handwriting you will talk about the intelligence? Upper zone. Upper zone. And this is about what we are talking about right now? You are talking about? Arcades, yeah. Connections, arcades, right? Connections. So why you are saying those people are intelligent? My question is straightforward. Why? Because arcades mostly occur. Have we ever said that intelligence and arcade are connected? Okay, we'll not tell intelligence, we'll say ideas. Again, ideas come from which zone? Ideas also is upper zone. So what is the connection between you saying that these people are intelligent or these people having ideas? Do you find any kind of connection over there? There is no logic. Don't establish any logic. Because connection is all about which zone? Guys, connection middle is all about which zone? Middle. Which zone? Middle zone, sir. Middle zone. Yeah. So why you have to put the intelligence over there? Don't have to. Not required. What you can say, they can handle the middle zone things very efficiently or intelligently. Yeah. But intelligence, if you have to attach to that, it has to be from the upper zone. You can never talk about intelligence without upper zone. Understood? Yes, sir. Okay. So can I ask a question? Yes. Sir, we have read that those who are protecting are also dominating. When someone protects us, they have the liberty of dominating also because they have taken the responsibility. And in this arcade, we say they are protecting that LIC wala logo. I remember that example. So are the people with arcade dominating also? Yes, they are control freaks. We will not talk about the domination, but they are control freaks. So to control, they will have to behave like that. Okay. Yes, thank you. So we don't talk about the logos in this class. There is a separate class. No, so you gave the example, na? In graphology class, you have given. Yeah, that I know, but generally. I remember it, na? Caring and protecting. So that way, I remember that arcade connection. No issues. Now that we establish, these people are okay. What is the problem with arcade people? मतलब उनको health का अगर issue हो सकता है. तो कौन से एरिया में हो सकता है सर? स्ट्रेस. ओके, डॉक्टर ने बोला है स्ट्रेस. व्हाट अबाउट अदर्स? आर्किड्स. तो शोल्डर्स. लॉजिक सर, वो ऐसे पकड़ रहे हैं कंधों पे ज्यादा. ओके, एनीथिंग एल्स? आर्केड क्या करते हैं? आर्केड का बेसिक क्या है? व्हाट दे डू? दे टेक अ अपर हैंड टू हेल्प समवन. दे कंट्रोल. सो अगर इश्यूज होगा हेल्थ का तो कौन से एरिया में होगा? क्या कंट्रोल करने के बाद हो सकता है आपको इश्यू आ जाए? गुस्सा बहुत आता हो. सुसु कंट्रोल करेंगे तो इश्यू होता है? नहीं, गुस्सा. तो इनको यूरिनरी इन्फेक्शन होने के, यूरिनरी ब्लैडर के इश्यूज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं. ऑल दिस पीपल हुआ कंट्रोल फ्रीक, नो कंट्रोल की टेंडेंसी, तो क्या करते ना वो, दे डिले दैट थिंग, यू नो, सुसु जाने के लिए लेट कर देंगे, बैठे रहेंगे. इट्स लाइक दे ट्राई टू कंट्रोल इट अननेसेसरी. दे कैन गेट दैट काइंड ऑफ इशू इन देयर लाइफ. ओके, तो ये याद रखो, चेक करना. नॉट नेसेसरली एवरी टाइम होगा, बट दे कैन गेट इन टू दिस काइंड ऑफ इशूज ऑफ हेल्थ. ठीक है सर? देन इवन कॉन्स्टिपेशन कैन कम. यस, वो भी हो सकता है, पर जनरली सुसु के बारे में ज्यादा है. या दैट इज मोर. वो तो उनके ना यूरिनरी ब्लैडर के जो भी इन्फेक्शन होते हैं, जो भी इश्यूज होते हैं, यू कैन जस्ट, या फिर वो होता ना वो खड़ा वगैरह हो जाता है, वो सब चीज होने की संभावना इनकी बहुत ज्यादा है. ठीक है. ओके, नाउ अगर हम लोग एंगल की बात करेंगे, एंगल्स,
तो एंगल्स का अगर हम लोग बात करेंगे कि व्हाट काइंड ऑफ डिसीज दे कैन गेट इनटू एंगल्स. Some kind of angular handwriting all the time. So they also will have a stress, but yes, there is stress will be there. वो arcade में stress उतना नहीं रहता है, इसमें stress ज़्यादा होता है. ये बुरा stressful life. Angular is a very stressful life. Angular लोगों का सबसे insomnia. Insomnia हो सकता है. अच्छा इमोशनल लेवल पे इनका क्या प्रॉब्लम हो सकता है? व्हाट कैन बी द प्रॉब्लम एट द इमोशनल लेवल, इफ नॉट अ फिजिकल लेवल, व्हाट कुड बी द प्रॉब्लम एट रिलेशनशिप लेवल और इमोशनल लेवल? इमोशनल लेवल या रिलेशनशिप लेवल पे क्या प्रॉब्लम हो सकता है इनको? सर ओवर एक्सपेक्टेशंस या डिससैटिस्फैक्शन. इट हैज टू बी लॉजिकल, इट हैज टू बी कैरेक्टरिस्टिक फेलियर ऑफ मैरिज. नो आई एम टॉकिंग अबाउट नॉट द मैनिफेस्टेशन. वो जो बीच का फेज है ना, बीच का फेज वो क्या है? अगर somebody has a analytical this Shaki, arguments, why, what, how, Shaki, could they be insensitive? Some moody. Who is that insensitive? Who said? Sir, me Sangeeta. Correct. Insensitive होते हैं, dry होते हैं, moody, logical होते हैं. Moody? Why moody? Who said moody? I said Anjali. Why moody? Because sometimes they speak soft, they sometimes they don't want to speak. Why? The entire handwriting is angular. If suppose somebody's handwriting is entirely angular, he will what will he do? He will always talk about what? Angular hai na? Yeah. So logic ki baat karega. So it's not a moody. It's basically ye moody nahi hota. Ye to problem hai. Ye to kaisa hai? Structured hai, systematic hai, organized hai, non-emotional hai. तो इन ये इमोशनली ड्राई होते, दे कैन बी अलूफ, दे विल नॉट अपैथेटिक अराउंड देम, अपैथेटिक भी हाँ, इमोशनली ड्राई मतलब लेस इमोशंस, लेस नंबर ऑफ इमोशंस, इमोशंस कम होते हैं, ब्लंट होते हैं, तो इनके फ्रेंड्स सर्कल थोड़े से कम हो जाते हैं, दे कैन नॉट हैव फ्रेंड्स. देखो आपने से किसी का है एंगुलर हैंडराइटिंग बाय एनी चांस? कम लोगों का रहता है. जनरली ये लोग आईआईटी या किसी भी टेक्निकल जगह पे जाते हैं जहाँ पे बहुत ज्यादा रिसर्च करना पड़ता है. मेरे पास सैंपल है सर. नहीं, किसी का खुद का रहेगा तो वी कैन हैव स्टोरी ओवर हियर. ठीक है, देन विजय माला का सिग्नेचर किस किस ने देखा हुआ है? हाउ मेनी ऑफ यू देखा? ऑटोग्राफ किस किस ने लिया? नहीं, मैंने सर. कहाँ से लेंगे? यूके जाके. और क्या सब कुछ तो है उसके पास, जो आपके पास नहीं है सब कुछ है. हर सिटी में गर्लफ्रेंड है, ऐसा ही तो है सर उसके पास. सर आईटी का इंक्वायरी आएगा. देखो सर, आई हैव सीन हिज हाउस. हर सिटी में गर्लफ्रेंड है. सर ये आपने सही बात बोली. एंड हर तरह का कार है, यू नो. सर आई हैव सीन हिज हाउस. हां, मैं व्हाट आई एम सेइंग, बुरा क्या है? अच्छा, आप जहां पे नहीं जा रहे हो वहां पे जाके वो रह रहा है, और क्या चाहिए? हां सर, ड्रीम डेस्टिनेशन है आपका, उधर उसका घर है, वो वहां पे शांति से रह रहा है. सही बात है सर. बैड इन दैट, व्हाट इज वेयर आर व्हाट इज योर कैलकुलेशन? Why yes, all luxury. Newspapers. Why you are getting influenced by the TV televisions? He is having the gala time. You, I know. Who is saying something bad about him and this and that? He is enjoying a lot. He is bothered about what the world is talking about him. Yeah. So. Sir, is a. Bura kya hai? घर का नल भी silver है sir. Silver का है. My question is, bura kya hai? अरे gold का भी होगा. ऐसी life नहीं चाहिए. Bura kya hai? वो तो बताओ. आपका पूरा लाइफ आशा में चला गया कि काश मैं ये कर लू.
उसने वो सब करके खत्म हो गया उसका, यू नो, ही हैज लिव्ड मेनी लाइव्स कंपेयर्ड टू यू ऑलरेडी. I am not promoting, but I am asking this question that don't get influenced by newspaper and media because they show you the picture which is not true. See, आपके सबके जो assumptions हैं ना life को लेके, वो कहीं ना कहीं expand करने की ज़रूरत है आपको, क्योंकि वो assumption ही आपके analysis को limited कर देते हैं. आपको life को देखने का नजरिया अलग होना चाहिए. ऐसा नजरिया रखना चाहिए आपने कि कुछ भी अच्छा नहीं और कुछ भी बुरा नहीं. Then you will be able to see the positive side of every negative side and negative side of every positive side. And वो आपके जो भी beliefs है, वो उससे परे जाओगे तो analysis और बेहतर हो जाएगा. Yes, non-judgmental. In fact, अगर आप आपका उसके साथ photo आता है और IT का अगर आपके ऊपर कुछ case भी हो गया, तो आपका business बढ़ जाएगा बहुत. People have, अरे ये तो यार मतलब उसके पहचान का है, मतलब इसके पास भी बहुत पैसा है. सर डोनाल्ड ट्रंप का भी तो कितना एंगुलर है हैंडराइटिंग साइन. हाँ ठीक है, आई हैव नॉट सीन दैट मच, मतलब मैंने शायद एनालिसिस किया रहेगा, आई डोंट नो. देयर इज डोनाल्ड ट्रंप का बहुत एंगुलर है. ओके सो नाउ कमिंग बैक टू द देखो व्हेन वी टॉक अबाउट विजय माल्या, व्हिच टाइप ऑफ हैंडराइटिंग आर वी टॉकिंग अबाउट? थ्रेडिंग. सो आप अपने आप में से कोई है थ्रेडिंग वाला? तो मेरा भाई है. आप में से कोई है थ्रेडिंग? मैं नहीं हूँ, उसको जानती हूँ मुझे से. करेक्ट है, बट आप में से किसी का है क्या? क्या बात कर रहे हो, वी ऑल हैव गॉट, कोई भी विजय माल्या का फ्रेंड नहीं है. अनबिलीवेबल, दैट गाय इज सो अलूफ इन नेचर. सो इन नो नोबडी हैज. ओके थ्रेडिंग के बारे में क्या बोलेंगे, व्हाट इज द गुड थिंग्स अबाउट थ्रेडिंग? थ्रेडिंग अच्छा कहाँ पे होता है? डिटेल्स चेक करने में. ये सबसे बड़ा सुगंध, ये सबसे बड़ा ब्लंडर है आपने जो बोला ना, द बिगेस्ट ब्लंडर ऑफ क्लास. थ्रेडिंग की बात कर रहे हो आप, बोलो कि डिटेल्स चेक करने में अच्छा है. सर इलेजिबल लेजिबल में आ गया ना, अगर लेजिबल है उसका राइटिंग बहुत छोटा छोटा. थ्रेडिंग की बात कर रहे हैं, थ्रेडिंग में कहां डिटेल्स की बात आ रही है? पीपल दे टेक देम इनटू मिसअंडरस्टैंडिंग, फास्ट थिंकिंग सर. ओके माय क्वेश्चन टू यू ऑल इज, व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ थ्रेडिंग? थ्रेडिंग का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है आपकी लाइफ में? ये लोगों को अपर जोन के लोगों के साथ डिस्कशंस या उनके साथ ग्रुप में रहने का अच्छा लगता है. वो ठीक है, बट अगर आपको थ्रेडिंग वाले इंसान को काम देना है, थ्रेडिंग का मीनिंग क्या है? चलो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ थ्रेडिंग? इफ यू आर हैंडराइटिंग इज थ्रेडिंग, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट? कनेक्टिंग. क्या होगा थ्रेडिंग में है तो उसका क्या क्या मैनिफेस्टेशन है थ्रेडिंग का? नॉट ए गुड कम्युनिकेशन, डोमिनेंट में प्रॉब्लम है. डोमिनेंट रहेगा, ये हाइडिंग रहेगा. डोमिनेंट का कुछ इसमें संबंध नहीं है. डोमिनेंट का इसमें कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम, आई कैन अंडरस्टैंड. व्हाट एल्स? हाइडिंग बहुत तेज है. हाइडिंग Hiding नहीं है इसमें, इसमें है shortcuts. You have to be very precise with the graphological words. Okay? बहुत graphical precise रहना पड़ेगा. Hiding इसमें बात नहीं करते हम लोग, हम बोलते हैं taking tendency of shortcuts. है ना? Shortcuts, non-communicative और shortcuts. और क्या बात करते हैं? Fast thinker. हाँ, fast thinker. Intelligent. Intelligent, fast thinker और misinterpreted. हाँ misinterpreted, ठीक है. और confused, not having clear thoughts, irritable. Clarity in communication, we can clarity, clarity in communication, clarity in thoughts, communication. Or communication. No, okay. Thoughts नहीं, communication. Okay. Middle zone, see, threading की बात करें तो which zone की बात करें हम लोग? Okay. Middle zone, right? Communication. Not concentrating too much. Not focusing on middle zone again. Middle zone की बात चले, not focusing on the middle zone activities. My question to all of you is, if you want to hire such a person, in which department you will put this person? अगर आपको किसी इसको hire करना है, तो कौन से department में उसको आप रखोगे काम पे? Threading. Liaison.
गवर्नमेंट लाइजन करते हैं, गवर्नमेंट लाइजन। गवर्नमेंट मतलब क्या, मतलब ड्राइवर भी गवर्नमेंट का काम करता है, क्लीनर भी करता है, स्वीपर भी करता है, मैनेजर गवर्नमेंट ऑफिशियल वर्क लाइक क्लर्क और समथिंग लाइक दैट। अरे क्लर्क करोगे सब में गड़बड़ कर देगा, लिखावट में गड़बड़, डॉक्यूमेंट में गड़बड़, फाइनेंस जल्दी जल्दी में सबमिट कर देगा जिसमें नहीं रहेगा। नो गेटिंग सम वर्क डन, फाइनेंस किसने तो भी फाइनेंस बोला दिशनी जी कि समबड़ी आंसर सर जुगाड़ वाले काम। अगर फाइनेंस में रखोगे तो वो विजय माल्या के बाजू में मिलेगा। बराबर है, लाइक ऑथर अगर हमें हम कुछ सोच रहे हैं तो फास्ट में अगर हमें लिखना है तो देन वी यूज थ्रेडिंग, फास्ट में लिखना है। See, my question to you is very simple. If you have read the topic, my question to you is where should you this kind of person work? अगर काम दे रहे हो इनको, काम पे रख रहे हो, तो कौन सा काम इनसे करवाना सबसे बेस्ट रहेगा? तो ईशान ने भी बोला जुगाड़, जहाँ पे कर सकते हैं, शॉर्टकट्स लगा सकते हैं। पॉलिटिशियंस नो लोग होते हैं वो मिडिल जोन की बात करते हैं, वो मिडिल जोन में रहते हैं। जुगाड़ करने वाले सभी लोग मिडिल जोन ओरिएंटेड होते हैं, इसलिए सबसे ज्यादा जुगाड़ी कम्युनिटी कौन सी है? सबसे ज्यादा जुगाड़ू कम्युनिटी गुजराती, हाँ गुजराती और मारवाड़ी जुगाड़ करते हैं ना, वो एडजस्ट करते हो। एक एक मारवाड़ी ने 200 केजी ये बेचा, क्या बोलते उसको, शक्कर बेचा। मार्केट में रेट चल रहा था 18 रुपए केजी, इन्होंने बेचा 18 रुपए में खरीदा और बेचा 17.5, मतलब 17.5 17.5 में, फिर भी प्रॉफिट कमाया। कैसे? मिलावट नहीं, गोनी अलग से बेची। हाँ, गोनी बेच अलग से बेच दिया उन्होंने। क्या किया, गोनी बेचा अलग से, इतना इतना ज्यादा शक्कर बेच दिया कि गोनी का जो उसके बाद जगह जमा हो गया गोनी, उसको बेच के उसने पैसे कमाए। ये होता है जुगाड़। पूरी दुनिया की इकोनॉमी इधर से उधर हो जाएगी, इंडिया की नहीं होती है। क्यों? क्योंकि जुगाड़ करने वाले बहुत लोग इंडिया में ऑलरेडी है, समझ रहे? सब जुगाड़ करने वाले बिजनेस में है, तो इंडिया में हर एक बिजनेस में जुगाड़ हुए। ओके, सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज, जुगाड़ करने के लिए कौन सा जोन सबसे अच्छा होना चाहिए? अरे मिडल जोन। वेयर आर यू गाइस, कम ऑन। मैं इतना एग्जांपल दिया, ये किया वो किया, बाद में बोलते हो यार। मिडल जोन अच्छा होगा तो आदमी अच्छा जुगाड़ कर सकता है, उसका कॉन्शियसनेस काफी इवॉल्व होता है, उसको समझता है कि ये सिचुएशन को कैसे हैंडल कर सकते हैं। सो मिडल जोन जुगाड़ अच्छा करवाता है, तो वो मिडल जोन ही होगा। फिर कौन सी जगह पे रखोगे इसको, क्या काम करोगे? सर जिसकी थ्रेडिंग होगी एंड राइटिंग, उसका अपर जोन और लोअर जोन। एक मिनट सुगंध जी, समबडी सिंग सेल्स। अब सेल्स पे रखोगे ना तो ये बोलेगा जाके, क्या बोलेगा ये? अगर सेल्स में जाएगा जिसका थ्रेडिंग है, तो सेल्स में जाके ये क्या बोलेगा? हाउ विल ही से समथिंग? उसको कार बेचनी है, कार का सेल्समैन है, वो बोल ही नहीं पाएगा बहुत तेजी से। थ्रेडिंग है तो क्या करेगा वो? थ्रेडिंग है तो क्या करेगा? सर इसका प्रॉब्लम इन कम्युनिकेशन है, बोल ही नहीं पाएगा। क्वेश्चन क्या है, क्या बोलेगा? कुछ तो बोलेगा ना, बस क्या, काम दिया है, काम लिया है, तो ही विल से समथिंग। So sales doesn't necessarily mean कि आप किसी को जाकर के एक intelligent high end product बेच रहे हैं, it could be a low end product। नम्रता जी, low end, चलो shirt बेच रहा है वो, क्या बोल रहा है, क्या बोलेगा customer को, क्या बोलेगा? See, he's also a fast thinker, so he will pick up keywords and talk। My question is, what will he speak? How will he speak? वो कुछ भी रहे, सोचने वाला कैसा रहे, कुछ भी रहे, वो क्या बोलने की कोशिश करेगा? तो वो जुगाड़ बताएगा, देखेगा। Why जुगाड़? नम्रता जी, वो 10 शर्ट्स रखेगा, आगे बोलेगा इनमें से जो आपको पसंद है। नम्रता जी, why जुगाड़? See, here we are talking of a person who can do a 2+2. तो वो कस्टमर को देखेगा, देखेगा ये किस तरह की शर्ट पहने। We are not talking about a person who can do a 2+2. उसके लिए क्या रहेगा? 2+2 करने के लिए क्या लगता है? 2+2 मैथमेटिक्स अगर करना है तो which kind of writing you require? You require angular writing. So we are talking about threading. तो वो threading वाले इंसान को अगर अपने sales में रखा तो problem क्या होगा? एक के साथ दूसरा भी बेचेगा। क्यों ऐसा करेगा? क्या logic उसका? Give me the logic. समझा नहीं पाएगा, product के बारे में समझा नहीं पाएगा। Correct. तो बोलेगा कैसे? वो directly मुद्दे पे आएगा कि तुमको क्या चाहिए? Instead of discussing, अच्छा क्या budget है आपका? बजट क्या है? 7 लाख। ओके, देखो 7 लाख में ना ये गाड़ी है,
इसका इतना हॉर्स पावर, ये सब चीजें ठीक है, ले he will come to the point directly. He doesn't want to waste time in chit chat communication this and that. क्या चाहिए, कौन सा कलर चाहिए शर्ट, क्या साइज है तुम्हारा, अच्छा वो ब्राउन वाला शर्ट ले लो चलो. He wants to get things done fast, right? He doesn't want to waste in middle chit chat, बातचीत में नहीं, वो स्पीड ज्यादा रहता है इसका, करने में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता है, ठीक है. Doesn't want to waste time in talking. So he will not explain all the traits. He just want to get onto the topic directly. आपको भी पूछेगा कि what are you looking for? अच्छा अच्छा ठीक है, तो आपके लिए ये कार suitable है. That's it. End of the topic. But ऐसे इंसान को कौन से काम में रखोगे तो आपका ज्यादा फायदा होगा? सर ऑडिट में रखेंगे तो he knows shortcuts. मेगन जी, he will be able to. ऑडिट में रखोगे काम नहीं होगा, वो देखना भूल जाएगा, कई सारी चीजें देखेगा नहीं, डॉट इधर का इधर हो जाएगा, he will not be able to focus, no, middle zone. आप मिडल जोन की एक्टिविटी देख ही रहे, ऑडिट मिडल जोन है प्रॉपर. विच आर द बेस्ट सीएस इन द वर्ल्ड, सबसे ज्यादा अच्छे सीए कौन से है वर्ल्ड में, कौन सी कम्युनिटी सबसे अच्छा काम कर सकती है सीए का? मारवाड़ी, गुज्जू एंड मारवाड़ीज. नंबर्स का काम कौन करता है सबसे अच्छा? सट्टा कौन लगाता है, नंबर कौन लगाता है, मटका सट्टा. हाँ तो नंबर्स उनके लिए फेवरेट है, इसलिए जितना भी शेयर मार्केट का काम है, शेयर मार्केट के लिए सबसे ज्यादा क्रेजी कौन है? गुजरातीज. सर इनको टूरिंग का काम देंगे, जाओ नंबर के लिए वो ये क्रेजी वो लोग. टूरिंग लोअर जोन की बात होगी एंड मिडिल जोन की बात होगी, लोअर जोन मिडिल जोन. टूरिंग में लोअर जोन और मिडिल जोन बहुत इंपॉर्टेंट है. फिजिकल लेबर काम छोड़ के भाग जाएगा वो, उसको तो मजा है थिंकिंग करने में, मजा आता है उसको, वो काम इनको हमने रखना चाहिए. सर टीवी रिपोर्टर्स, HR managers. अरे why you are going into the business which requires talking? Story writer. सबसे best example पता है कौन है इसका? Steve Jobs. कौन सा? Steve Jobs. Apple. कौन? Apple के जो है ना, they are always thinking and thinking, you know. Trying to find ideas, trying to choose. इतना और इतना fast सोचते हैं कि लोगों को समझते नहीं कि वो सोच क्या रहे. They talk 2-3 generation ahead, no? मतलब जो उनके दिमाग में चल रहा है, जो उनको चाहिए, वो आपको समझते नहीं. You used to see, watch his movie. उसको जो चाहिए वो आपको समझेगा ही नहीं. And that is why he will fire person, you know? मतलब I'm just making you aware. वो पूरा ऐसा नहीं था उनका character, but वो thinking ability ऐसा था उनका. Fast thinker, always thinking, always trying to analyze, always trying to understand. R&D नहीं है ये थिंकिंग की बात कर रहे हैं, सोचने की बात कर रहे हैं, सोच की बात कर रहे हैं. My brother is like this now, उसकी threading है, बहुत तेज सोचता है, हम लोगों से कहीं ज़्यादा आगे. So are these people in creative fields? They can be everywhere. But what is most suitable kind of thing to them is they should be in some kind of planning, some kind of थिंकिंग, प्लानिंग और थिंकिंग, ये दोनों से रिलेटेड जो भी जॉब है, जहां पे उनकी बॉडी मूव नहीं होगी, उनको सोचना बहुत पड़ेगा, उनको कॉन्स्टेंटली, और वो नॉर्मल लोगों से बात नहीं कर सकते. दे हैव टू टॉक विद इंटेलिजेंट पीपल. तो सीईओज या वो जो लोग होते हैं ना, जो कंपनी के सब कुछ करता धरता रहते हैं, ऐसे लोग वो ऐसे तो चल जाते हैं. इवेंट प्लानर्स, हाँ event planners, no event planners is problem hai. Event problem is planning wali, not execution. No okay. Event planning mein to aapko ye samajhna padta hai ki samne wale ko maza kab aayega, middle zone ki baat hai. Okay I have a question here. One second, I will give you the chance. To event planning mein kya hai, aapka jo middle zone acha hona must, nahi to aapko samjhega nahi ki ye gulab ko phool kyu dena chahiye usko. इकोनॉमिस्ट वो हो सकते हैं, इकोनॉमिस्ट नहीं, क्या सोचेंगे क्या होगा फ्यूचर में क्या होगा. बट इनका सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, इनको लगता है एक दूसरा आदमी जो समझ के इनकी भाषा को इंटरप्रेट करके लोगों को बताए, नहीं तो ये पागल कहलाएंगे. ठीक है, अगर इनके पास वो आदमी नहीं है जो इनको बात समझ के लोगों तक पहुंचाएगा, तो दिस विल बी कॉल्ड एज मैड.
ओके तो वो थ्रेडिंग का हो गया. तो ये बहुत फास्ट थिंकर रहते हैं, बहुत फास्ट काम करते हैं. देखो कंसल्टेंसी में भी नीतू जी आपको ना समझना पड़ता है, इनके इनकी इनकी स्ट्रेंथ समझना नहीं है, समझो. थ्रेडिंग वालों की देखो जो भी मैथ्स के प्रोफेसर या ऐसे रहते ना अपने बहुत जिन्होंने पीएचडी किया हुआ, तो इनकी स्ट्रेंथ ये नहीं है कि चीजों को समझते हैं किसी और की. इनकी स्ट्रेंथ यह है कि एक चीज को उन्होंने बहुत अच्छे से समझ लिया है और उसको बहुत फास्ट कैलकुलेट कर सकते हैं. ठीक है, तो अपने सब्जेक्ट को लेके दिस पीपल कैन हैव दैट काइंड ऑफ फास्ट थिंकिंग, तो प्लानिंग में चल लेंगे. देखो डॉक्टर्स जब ऐसे होते ना डॉक्टर्स, तो ये डॉक्टर्स ना बात नहीं करते. देखो कई डॉक्टर्स है ना बात नहीं करते, खाली देखते आपको और 30 सेकंड के अंदर आपको फ्री कर देते हैं. और उनका उनका ये भी मतलब दवाई भी चल सकता है नहीं भी चल सकता है, बट द थिंग इज द डॉक्टर्स विच डोंट मिंगल विथ यू, डोंट टॉक विथ यू, डोंट हैव दो चिट चैट एंड ऑल दोस पीपल, नो वो थ्रेडिंग कर देते हैं. तो उनका आई हैव अ डाउट. हाँ, तो उनका भी जो है उनका भी सिचुएशन वही है. कौन सा सिचुएशन है? फास्ट थिंकिंग वाला सिचुएशन. तो कई बार जो ऐसे डॉक्टर्स होते हैं ना उनके वो अच्छा रेवेन्यू जनरेट करके दे सकते हैं किसको, एमआर को, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव है ना, उनके लिए दे कैन जनरेट अ गुड रेवेन्यू. जहां पे भी थ्रेडिंग आ गया समझ लो हाइडिंग है. किस बात का? मिडल जोन का हाइडिंग है, नॉन कम्युनिकेशन है, थोड़ा सा सेटिंग हो सकता है हमेशा. यस, अभी दो क्वेश्चन थे किसी, टू पीपल आर टॉकिंग बिटवीन. यस सर, ये ऐसा हो सकता है सर थ्रेडिंग सिर्फ सिग्नेचर में हो और हैंडराइटिंग में नहीं है, ऐसा पॉसिबल है? यस, ऐसे में थ्रेडिंग जब सिर्फ सिग्नेचर में है राइटिंग में नहीं है तो क्या होगा? ओवरऑल इनका सक्सेस रेट कैसा हो जाएगा? करेक्ट सर, इनको पोटेंशियल बहुत दिखेगा, इनका सबको लगेगा कि क्या इंसान है क्या बंदा.